पहले पावर हो फिर स्टार्ट। ठीक है जी। ये देखो 1 घंटा 14 मिनट आगे लिखा। ठीक है। ये पानी देने लगी, ठीक है, हाँ। स्टार्ट हो गया। ये पहले करेगी सोक टाइम करेगी, जिसमें डिप करके रखती है। अच्छा। उसके बाद वॉशिंग करेगी, फिर रिंस करेगी 2 बार, साफ पानी में निकाल देगी, उसके बाद सुखा देगी। ठीक है जी। अगर आपने सीधा चलानी, सीधा चला लो। अगर आपने कपड़े के हिसाब से चलना है, कपड़े के हिसाब से चल सकते हो। जैसे 1 नंबर लिखा आ गया हाँ जी। नॉर्मल कपड़ों के लिए, इसको प्रेस करोगे 2 नंबर पे आ गया हैवी कपड़े। ठीक है। इसको फिर 3 बार प्रेस करोगे डेली वेयर, जैसे हल्के फुल्के कपड़े होते हैं। ठीक है। आगे आ गया 4 नंबर वाइट कपड़े, ठीक है। सफ़ेद कपड़े जो भी होते हैं। ठीक है। हाँ जी। हाँ जी। 5 नंबर आ गया स्टेन वॉश, जैसे दाग वगैरह वाले कपड़े होते हैं ना, ठीक उसके लिए। आ गया P6 6 नंबर। 6 नंबर पे आ गया इको वॉश, जैसे कपड़े कम गंदे हैं अपने हाँ जी। उनके लिए। ओके। आगे 7 नंबर आ गया गर्म करने के लिए वुलन। 8 नंबर पे बेडशीट। ठीक है जी। 9 नंबर पे रिंस प्लस ड्राई। कई बार कपड़े आप बाहर धो लेते हो, उसको साफ पानी में निकालना हो सुखाना हो, दोनों कम करती है जी। ठीक है। उसके बाद आ गया 10 नंबर पे। 10 नंबर पे अकेला ड्राई लिखा गया। ड्राई का मतलब अकेला सुखाना हो। सुखाने। हाँ जी। ठीक है जी। आगे आ गया 11 नंबर। 11 नंबर पे आ गया ओनली वॉश, ये कपड़ा धोना हो कल। भी कई बार क्या होता है कपड़े ज़्यादा होते हैं, भी सर्फ वाला पानी हम यूज़ करना चाहते हो आप, ठीक है। पहले 1 लोट डोलो, फिर उसके बाद फिर कपड़े डाल दो, फिर वॉशिंग हो जाएगी। ठीक है मैम, ये हो गया क्लियर। उसके बाद आ गया 12 नंबर पे। 12 नंबर पे आ गया एक्वा स्टोर। जैसे सरकारी टैप नहीं होती थी पहले, टूटी सरकारी होती, टैप टू टैप पानी आता था, हाँ जी। पानी स्टोर करना हो इसमें, उसके लिए। ठीक है जी। नहीं कुछ नहीं करने को, आप पावर ऑन करके स्टार्ट करना है। ठीक है जी। अगर कपड़े आपके कम है, जैसे 1-2 कपड़ा है, उसको फिर पानी का लेवल सेलेक्ट कर लो। लो पे कर दिया, लो पे करके सीधा स्टार्ट कर दो इसको। इससे क्या होगा, थोड़ा सा मेरा टाइम भी कम हो जाएगा और कपड़े भी बढ़िया वॉशिंग हो जाएगा। ठीक है। जैसे 1 घंटा 14 मिनट 11 मिनट आ गया। अगर और कम करना चाहते हो आप, पहले इसको पॉज करो, स्टॉप कर दी ना, उसके बाद एक्सप्रेस वॉश 50 मिनट ही टाइम। अगर टाइम कम करना चाहते हो, टाइम कम भी हो जाता है। नहीं, सबसे बढ़िया क्या करना है आपने, कपड़े डालो, सर्फ डालो, पावर ऑन करो और स्टार्ट कर दो। ठीक है। सबसे बढ़िया ये अच्छा। आसान तरीका है बिल्कुल है। और कुछ पूछना हो मैम इसका? बस। ठीक है। ठीक है। ठीक है मैम। ठीक है जी।